जी नहीं। देखें, बारिश अभी काफ़ी हुई है यहाँ पर। डिस्ट्रिक्ट औरंगी में भी जो है बहुत ज़्यादा बारिश हुई है। अभी भी आप देख सकते हैं कि यहाँ बारिश हो रही है। तो अभी हम जो काम हम कर रहे हैं वो ये कर रहे हैं कि जो रोड्स के ऊपर दरख्त गिर गए हैं उसको हम कोशिश कर रहे हैं कि हमारी टीम वहाँ पर पहुँचे और उन दरख्तों को जो है वो हम रोड के या तो साइड पर करें, या अगर छोटे दरख्त हैं तो वो हम ट्रॉली के ऊपर डाल के उसको वहाँ से हटा दें। लेकिन बारिश रुक नहीं रही है, बारिश मुसलसल हो रही है। कुछ जगहों पे ऐसा भी है कि इलेक्ट्रिक के तार टूटे हैं दरख्तों की वजह से, तो वहाँ पे करंट की सूरत हाल भी हो सकती है। तो वो भी हम सब देख रहे हैं। के इलेक्ट्रिक से भी मेरी गुजारिश है कि वो अपनी गाड़ियाँ फौरी तौर पे भेजे, और जहाँ जहाँ इस तरह की सूरत हाल है वो उनके पास ट्रेन सारा अमला होता है, एक्सपर्ट्स होते हैं, तो वो भी सपोर्ट करें, क्योंकि तार वगैरह जो हैं वो भी दरख्तों में उलझे हुए हैं। तो एक तो मैं के इलेक्ट्रिक से गुजारिश करूँगा कि फौरी तौर पे अपनी गाड़ियों को निकालें। हमारा ऑफिस खुला, हमारे तमाम ऑफिस खुले हुए हैं, हमारे लोग उनको सपोर्ट करेंगे, उन पॉइंट्स के ऊपर लेके जाएंगे, और जहाँ जहाँ इलेक्ट्रिक के तार हैं और वहाँ पे दरख्त गिरे हैं या इलेक्ट्रिक के तार टूट गए, उसको रिपेयर करने के लिए, उसको जो है वो चेंज करने के लिए वो जो है वो सपोर्ट करें और वो अपनी ड्यूटी अंजाम दें। रोड्स पर पानी की सूरत हाल अच्छी नहीं है अभी, क्योंकि पानी बारिश कंटिन्यूस हो रही है। इसमें कम से कम भी बारिश रुकने के बाद 6 से 8 घंटे लगते हैं पानी को आगे जाने में। तो बहरहाल अभी इंतज़ार कर रहे हैं कि बारिश रुके तो फिर हम अपना दूसरा ऑपरेशन भी शुरू करें।